حالات کو انویسٹ کیا تھا 12 سٹالز میں ہمیں 1 روپیہ بھی واپس سے ملا ابھی تک. یہ بندہ 1 منٹ, یہ بندہ کہہ رہا ہے میں نے 12 لاکھ انویسٹ کیا, مجھے 1 روپیہ, ہمیں 1 روپیہ نہیں ملا, ہم نے 12 سٹالز خریدے تھے, ادھر 1 روپیہ میں ابھی ریٹرن نہیں ہوا ہمیں. اور 1 منٹ ابھی تک ہم لاس میں جا رہے ہیں. بات سنیں, اس بندے کی جیب سے بھی پیسے گرنے, غور سے دیکھیں سر, یہ بندہ کہہ رہا ہے. نہیں آپ چیک کر لیں, ہمارے پاس یہی پیسے بچے ہیں بس, جس کے بعد ہم نے 40 انویسٹ کیے, سارا سامان لے, یہی پیسے بچے بس. اللہ اور دے گا یار آپ کو. ہیلو ایوری ون, السلام علیکم, دس از یور ہوسٹ بلال. آج ہم فوڈ فیسٹ کو کور کرنے آئے تھے, اسلام آباد فیسٹ کو, لیکن جو ہے نا شدید بیڈ سین ہو گیا. اینڈ ٹائم پہ جب انٹر ہو گیا تو پتا چلا کہ ایونٹ کینسل ہو گیا ہے, میں نے آرگنائزر نے ایونٹ کینسل کرا دی ہے. فل بیڈ سین ہوا ہوا ہے, سارے لوگ اندر آ گئے ہیں, ٹھیک ہے, اور اب سننے میں آ رہا ہے کہ کوئی سنگر شنگر بھی نہیں آ رہا, اور سارا جو اسلام آباد ایٹ ہے نا وہ اب ختم ہو چکا ہے, اسلام آباد نو ایٹ ہو گیا سارا. دیکھیں سب لوگ اندر آ گئے ہیں, سین بہت بیڈ ہو چکا ہے. میرا خیال ہے کہ کرنے کو اب ادھر کچھ بھی کور نہیں ہے ہمارے پاس, اور ان بیچاروں کے لیے مجھے افسوس ہو رہا ہے جنہوں کے, وہ دیکھیں اسٹیج پہ چڑھ گئے ہیں, یہ سین ہوا ہوا ہے, سب پنڈی بوائے اکٹھے یہاں پہ. اب بتائیں یہاں پہ بندہ کیا کور کرے, اب بتائیں بندہ یہاں پہ کیا کور کرے. ہم تو کرنے آئے تھے اسلام آباد ٹیسٹ کو کور شور, اب اس میں بندہ کیا کور کرے. آئیں تھوڑا سا کلوز چلتے ہیں تاکہ دیکھتے ہیں کہ بھائی کچھ رہ بھی ہے پیچھے ایونٹ کے, یا ٹکٹ ہی پیسے ہی آرام کیے, آج ہی دیکھتے ہیں جا کے. اور کچھ ہے نہیں ہے, لیکن یہاں پہ انٹرٹینمنٹ فل ہے, جنہوں نے کرنے انجوائے وہ کر رہے ہیں, وہ دیکھیں. ہمارے پاس بھی کیمپ پارٹی کرنا چاہتے ہیں, ہمارے پاس بھی کوئی سسٹم نہ ہوتا تو ہم بھی سوچتے. اب اسٹیج سے اتارنا بہت مشکل ہو چکا ہے, بہت مشکل ہے اسٹیج سے ان کو اتارا جائے. آرگنائزر نے ساری لائٹ شائٹ بند کر دی ہے, ہم نے اپنی لائٹ جلائی ہے, اور ادھر اتنا کھانا شانا بنا ہوا تھا یار, ان کا کافی زیادہ لاس ہو گیا, ان کے لیے برا لگ رہا ہے کہ کافی آرگنائزرز کی جو مس مینجمنٹ تھی اس کی وجہ سے ان کا لاس ہوا ہے. کافی زیادہ اسٹال لگے ہیں, چائے اسٹوڈیو ہے میرے ساتھ ہیں, میں دکھاتا ہوں کیا کیا تھا ادھر. آج ساگ پوائنٹ ہے یہ, ٹھیک ہے, یہ بھی انہوں نے بنایا تھا, لیکن ساری لائٹ شائٹ آف کر دی ہیں. آپ دیکھیں نا, آپسو لاس ہو گیا, ہماری چوریاں ہوئی ہیں, دیکچے چوری ہو گئے, سلنڈر چوری ہو گئے, ہر چیز چوری ہو گئی. ان کی مینجمنٹ سروس اتنی پور تھی ہم آپ کو بتا نہیں سکتے. لاہور سے میں آئی ہوئی ہوں, ٹھیک ہے, اتنا ہمارا لاس ہو گیا, 2.5 سے 3 لاکھ کا ہمارا نقصان ہوا ہے آپ دیکھیں. اور ہم نے کمایا کیا ہے جی, ہمیں ان کو چاہیے تھا, ہمیں بتاتے کہ آج کے دن آف ہے, آج نہیں ہو سکتا تو ہم نہ آتے. ہم اتنی 50,000 کی ڈیمانڈ لے کے آئے, ہمیں ساری ہماری ویسٹ جا رہی ہے. آپ بتائیں ہم کیا کریں. یہ بتائیں کہ اس کو جو میں, انہوں نے کتنے پیسے لیے تھے اسٹال یہاں پہ؟ 50,000 روپے انہوں نے ایک اسٹال کا لیا ہے ہم سے. اور ان کی سیکورٹی کہاں ہے, کہاں ہیں گارڈز؟ سیکورٹی تو کوئی نہیں. ہماری چوری اتنی چوری ہو گئی ہے, وہ کون بھرے گا, لاس کون بھرے گا؟ آپ کا کیا تھا یہاں پہ؟ ہمارا یہاں پہ چائے اسٹوڈیو کا ہمارا اسٹال لگا ہوا تھا, لاہور سے میں یہاں پہ آئی ہوں. اور خالی ان کا نہیں, میرا خیال ہے سب کا لاس ہوا ہے, سب کا لاس ہوا ہے اور سب کی چوریاں ہوئی ہیں. ادھر آگے سامنے آ جائیے, سامنے آ جائیے, سامنے بتائیں, آئیں ادھر, سب کا لاس ہوا ہے. بتائیں جی, میں کاکا پان شاپ سے ہوں, ٹھیک ہے. ہم سے انہوں نے 40,000 روپے 50,000 روپے لیا پہلے, اور اب کوئی نہیں بتایا. میں نے صبح انہوں نے میسج کیا کہ آپ نہ پہلے آتے 11 بجے 12 بجے, آپ انہوں نے کہا 3 بجے آنا. آپ لوگوں نے آ جاؤ, پیچھے ہٹ جاؤ یار, دیکھنے دو. یہ کیا ہے, یہ دکھاؤ ذرا. تو نیٹو چپس بھی ہے, یہ بھی ایسے ہی ہے, ٹھیک ہے, یہ سب پڑے. آپ کبھی کوئی سامان چوان چوری ہوا ہے؟ نہیں, چوری تو نہیں ہوا, لیکن ہمارا چیزیں تو اب ایسے ہی رہ گئی ہیں نا. اگر اب انہوں نے کرنا تھا پروف ہی نہ کرتے نا, اگر پروف کیا تو پھر اس کو کنٹینیو کرتے. اب لاکھوں روپیہ لگا کے لوگ آئے ہیں گھر سے, سارا وقت نکالا ہے, سارے انویسٹمنٹ بھی ان کی ضائع گئی. یا تو ایٹ دی اسپاٹ بیچ میں آ کے جب پیک پہ آ گیا فیسٹیول, اس میں آپ آ کے جب بند کروا رہے ہیں, مس مینجمنٹ ہے شدید, بالکل اس انتظار کی اسلام آباد والوں کی طرف سے بھی. اور جان بوجھ کے یار, میرا نہیں خیال جان بوجھ کے کیا, لیکن جتنے پیسے آپ لوگوں سے لیے ہیں نا, اس کے اوپر بہت اچھی سیکورٹی ہو سکتی تھی, یہ میں کہہ سکتا ہوں. سیکورٹی بہت پور ہے, سیکورٹی بھی نہیں ہے نا, وہی وہ سارے بتا رہے ہیں کہ ان کا چوری ہوا ہے.
ओके, डिमांड एटलीस्ट सम कंपनसेशन फॉर यू। यस बिल्कुल। अगर आपने इस स्टॉल को लगाने के लिए कितना पे किया? हमने शेयरिंग की थी, होम वेस्ट है, ठीक है, तो मेरी 20,000 की स्टॉल प्राइस है मेरी, वो आप यकीन करें कि मेरी कॉस्ट भी अभी तक पूरी नहीं हुई। बिल्कुल ऐसे। आगे भी देखते हैं, इधर ये हैं, किधर आओ, आजो यार, आजो। ये क्या है? अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है? मैं जल जाऊंगा ऐसे अगर मैंने ये। मुझे बताएं कि आप डीसी से क्या मुतालबा है? जला दिया। क्या जला दिया? सब कुछ जला दिया, किसी भी जल गए। अल्लाह अल्लाह करेगा इंशाल्लाह, आपको अल्लाह और देगा, कोई बात नहीं, लेकिन कम से कम आपको ना खुद डिमांड करनी चाहिए कंपनसेशन की, क्योंकि आपने पे किया और आप डिजर्व करते हैं। कम से कम जो इन लोगों ने पैसे लिए हुए थे किराए जी, वो उनको कंपनसेट करना चाहिए। बिल्कुल करना चाहिए। दूसरा जो लोगों ने पैसे लिए वो भी वापस करना चाहिए। हमारे तो वो पैसे भी पूरे नहीं हुए, और जो ये सामान है ये भी पड़ा हुआ है, सामान भी ऐसे ही पड़ा है। और आगे भी देखें, ये क्या है भाई? अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक ठाक है आप? ये क्या चीज है? अर्बन ग्रिल। इनका भी सब कुछ वैसे ही पड़ा हुआ है भाई, ये सब वेस्ट। अब वेस्टेज है ना, कौन पे करेगा इसका? आपकी कोई डिमांड है? डीसी पे करेगा। कोई डिमांड नहीं है, हो जाता है ऐसे मामलों में? हो जाता। बड़े दिल का भी मुजाहरा कर रहे हैं यहाँ पे, कह रहे हैं हो जाता है, ठीक है, चल गया, हो गया। टाइम से सोच के लेना चाहिए, टाइम से लेना चाहिए था डीसी। एटलीस्ट वो सेकंड आओ, ताकि जिन लोगों ने इन्वेस्टमेंट की हुई है, अपनी तैयारी की हुई है, कुछ अकल का भी यूज करना चाहिए। चले, अल्लाह आपको और देगा इंशाल्लाह, कोई बात नहीं, आ जाए। ये क्या है भाई? ये कोई आइसक्रीम स्टॉल है? सर मंगोलो जिलाटो। मंगोलो जिलाटो जो भी है, अब आइसक्रीम स्टॉल था, ये भी ऐसे ही पड़ा है भाई, कुछ भी नहीं है। इधर आओ और देखें, आ जाओ। रमक भी है, रमक को हमने कवर भी किया हुआ है, लेकिन रमक पे रश वैसे ही है, ठीक है, अच्छी बात है, शुक्र है, कुछ ना कुछ चल रहा है इनका। लाइट अगर कम से कम लाइट हो जाती ना यार, तो इन सब का चलो काम शाम चल जाता, ना होता वो ना करते उधर, ना म्यूजिक कंसर्ट होता, ना होता, कम से कम लाइट होती तो इनका काम चल जाता। आगे देखते हैं, रमक पे अल्लाह का शुक्र है, ठीक है सिस्टम। अलबैद शौरमा भी है, मोस्टली तो हमने कवर किए हुए हैं यहाँ पे। ये अलबैद शौरमा है, ठीक है। सीन सीन चल रहा है कोई या कोई नहीं? नहीं चल रहा है, रिपोर्टिंग होल है, कुछ नहीं है यार, कुछ भी नहीं है, बिल्कुल ऑफ है, ऑफ है। कम से कम लाइट होती तो यार ये था कि कम से कम मामला चलता रहता, ठीक है, लाइट भी नहीं है। आ जाए, ये क्या चीज है? द गोल्डन क्रेस्ट है। अगर लाइट हो जाए ना, हम देख रहे हैं जैसे खाली हमारी लाइट है ना, तो हम कोशिश करेंगे कि जितनी देर हमारी लाइट ऑन रह सकती है ना, इसको ऑन रखेंगे, ताकि लोग जो है फैसिलिटेट हो सकें, और जिन्होंने जो एंजॉय करने करने, जो मैनेजमेंट है उसने सारी लाइटें बंद कर दी हैं, ये सिर्फ हमारी लाइट चल रही है यहाँ पे। आ जाए, ये क्या चीज है भाई? ये डिजर्ट्स हैं। हाँ जी, तो मैनेजमेंट ने तो लाइट सारी बंद कर दी, अब क्या सीन है? आते नहीं आए, खड़े सीन ऑफ कर दिया मैनेजमेंट, हैं खड़े हो जाए, आपको दो फ्री डिजर्ट्स खिलाएं। आप तो मैनेजमेंट से, आप ये बताएं कि क्यों इस तरह हुआ? नहीं, मैनेजमेंट नहीं, स्टॉल वाले हैं, इसकी मैनेजमेंट में हूं। ये आप खड़े हैं तो इस सब का क्या करेंगे, मुझे ये बताएं। अल्लाह कुछ करेगा, जैसे मैनेजमेंट वालों ने पहले दिन से ये कहा अल्लाह करेगा, तो अल्लाह करेगा इसका भी कुछ ना कुछ। आगे का सीन है, नेक्स्ट ईयर आएंगे आप? इनके साथ नहीं आएंगे, कोक फेस्ट में इंशाल्लाह। कोक फेस्ट में आएंगे, चलो ठीक है यार, कम से कम बात सारी मैनेजमेंट की है, मैनेजमेंट पूरे कोई ना आएंगे पास। आज आगे देखते हैं, आज सॉरी, ये द ग्रिल डिलाइट्स है, ये भी ऐसे ही ठंडा ही पड़ा है, ठीक है। आगे आ जाए, बहुत कुछ है, बहुत कुछ, लाइट नहीं है, बस लाइट नहीं है, बाकी सब कुछ है। आज अस्सलामु अलैकुम, ये क्या चीज है? दुकान का नाम क्या है? तो ये तो इतना माल लेके बैठे हो, लाइटें तो बंद हो गई हैं। क्या करें सर, 45,000 रुपया भी दिए हैं, 45,000 रुपया दिया भाई, लाइट नहीं है इनके पास। आ जाओ, हाउस ऑफ कॉमन्स ये भी है, एक और खाली स्टॉल है, सिर्फ लाइट ना होने की वजह से रश इतना है कि अगर खाली लाइट होती ना तो मैं देखता यहाँ पे कितना रश होता है। भाई लॉस है क्या है? लॉस क्या, बहुत लॉस क्या, और इन्होंने कुछ सोचे समझे बगैर अनप्लान्ड काम हुआ है। तो डिमांड क्या करते, कम से कम कंपनसेट तो इनको करना चाहिए, करना चाहिए, करना चाहिए।
आप ये कहते हैं कि चले हम इस चीज की प्राइस नहीं मांगते, कम से कम इनको स्टॉल की प्राइस वापस करनी चाहिए। जी बिल्कुल करनी चाहिए। हमने 12 लाख इन्वेस्ट किए थे 12 स्टॉल्स में, हमें 1 रुपया भी वापस से मिला अभी तक। ये बंदा एक मिनट, ये बंदा कह रहे मैंने 12 लाख इन्वेस्ट किया, मुझे हमें 1 रुपया नहीं मिला, 12 स्टॉल्स खरीदे थे इधर, 1 रुपया में अभी रिटर्न नहीं हुआ हमें। और एक मिनट, अभी तक हम लॉस में जा रहे हैं। सुने इस बंदे की जेब से भी पैसे गिरने गौर से देखिए सर, बंदा कह रहा है नहीं आप चेक कर ले, हमारे पास यही पैसे बचे बस, जिसके बाद हमने 40 इन्वेस्ट किए, सारा सामान लिए, यही पैसे बचे बस। अल्लाह और देगा यार आपको, हर तरफ मायूसी है, ठीक है, और कुछ नहीं वजह हुई है। मेरी बात सुने, बात मैनेजमेंट की थी ना, कल बता देते आप कम से कम ये सब कुछ अपना तरीके से। अब आपको तो ये भी मसला है कि किस तरह सॉर्ट आउट करें इसको, नहीं उठाने किस तरह स्टॉक पड़ा है यहाँ पे, ठीक है, इतना स्टॉकिंग पड़ी हुई है, कहाँ लेके जाएंगे, सब जाया हो जाएगा। बहुत ज्यादा पुअर मैनेजमेंट हुई है, बहुत ज्यादा गलती सर आपकी तो नहीं है, आवाम की भी नहीं है, मेरे ख्याल में ये गलती जो है मैनेजमेंट की है। मैनेजमेंट में बोल रहे हैं, एक जमाल साहब है उन्होंने फोन बंद किया हुआ है, एक जमाल साहब है फोन बंद किया हुआ है, एक काशिफ है फोन बंद किया हुआ है, ठीक है, नाम ले ओपनली नाम ले, कोई मसला नहीं है, पैसे नहीं है ना उन्होंने, पैसे उन्होंने हमसे 50,000 रुपए लिए हैं, ठीक है, और इसके अलावा हमारा कम से कम 2 से 3 लाख रुपए का हमारा सामान यहाँ पड़ा हुआ है, तो जाया हो जाएगा। शदीद मायूसी है, ठीक है, शदीद मायूसी है, कोई एक भी सवाल ऐसा हमने नहीं देखा जिसने कम से कम ये कह दिया हो कि यार चलो ठीक है। सुबह इनके डाकू थे आए थे, सबकी चोरियों की उन्होंने यहाँ पे स्टॉल्स के आपको अपना सामान रख के, इस तरह की हमारी 3 डिशेस वो मिली नहीं हमने, और ये रेंट पे लेके आए, कोई मैनेजमेंट नहीं है, ये हाल है। आओ इधर और भी दिखाओ, ये क्या है, ये बर्गर बॉयज हैं? यस सर। आया तो कोई बर्गर नहीं है यहाँ पे, हम ही हैं सिर्फ बर्गर बॉयज। यस सर। हम सिर्फ खुद ही हैं यहाँ पे बर्गर बॉयज, अल्लाह करे यार इनको कम से कम इनकी बेस्ट प्राइस मिल जाए, यही हम तो यही डिमांड कर रहे हैं। आज सर्दीज है द टेस्ट प्लेस जो मिल रही है सर, जी सर, देखिए सर हमारा बहुत बड़ा लॉस हुआ सर, मैं चीज ठीक है, मेरा गला भी खराब हो गया सर, इन्होंने इतने ज्यादा पैसे ले लिए छोटी सी जगह के, ऊपर से बंद करवा दिया सर, छोटी सी जगह के कितने पैसे ले लिए, 50,000-45,000 लिए सर, 500 की बिरयानी 150 में, 500 की बिरयानी 150 पे आ गई है, सिर्फ 150 में आ गई, लेकिन लेने वाला फिर भी कोई नहीं है, मसला सिर्फ लाइट है, सिर्फ और सिर्फ लाइट है, लाइट अब आ रही है, ये भी मेरी है यार, मैं रेंट पे लाया हूँ, स्टूडेंट्स है, स्टूडेंट्स के लाखों का नुकसान हुआ है, भरपाई करने वाला कोई नहीं है। इधर आओ देखो भाई, इन्होंने पैकअप कर लिया वाइल्ड विंग्स ने, मैंने नहीं सोचा था इतनी जल्दी, भाई मैं खाने आया था, क्या चक्कर है, क्यों बंद है लाइट, ऐसे ही और कई स्टॉल है मेरा ख्याल है, अगर मैं सारों को भी कवर करना शुरू करूँ ना फिर भी मैं टाइम पे कवर नहीं कर सकूंगा। चलो लाइट का कोई तो हमारा फायदा होगा, किसी ना किसी को फायदा हो रहा है, यही बहुत है। 500 की बिरयानी 150 में ले ले यार, इनके ले ले थोड़ा सा इनके लिए, आज आज ये भी है, चालू पास भी है, ये भी खाली पड़े। अस्सलाम वालेकुम, इधर मैनेजमेंट से कौन है, स्टॉल से कौन है, चलेगी खाने, ये सारे खाने कुछ भी नहीं है भाई, खाली हो चुका है, सबको पता है, आगे आ जाए, चला जाए यार, ये मेरा ख्याल है कि कंपनसेट कर रहे हैं मैनेजमेंट, कोई कंपनसेट कर रही है यहाँ पे या क्या है, कोई कंपनसेशन नहीं है, कोई कंपनसेशन नहीं है ब्रो, आ जाओ। जमील स्वीट्स भी है, इस पर थोड़ा सा रश है यहाँ पे, जैसे जैसे आगे जा रहे हैं यहाँ पे थोड़ी थोड़ी लाइट है जिसकी वजह से ना इनको एडवांटेज है, वरना पीछे कोई फायदा नहीं था। आज ये फ्राइज होम है, ये भी खाली पड़ा है भाई, क्यों है भाई खाली, उन्होंने बंद करा दी है, लाइट बंद करा दी है, बंद करा दी है, कितने का लिया था ये स्टॉल, 45,000 में, ये भी देखा भाई जिसका जिधर दाल लगाया ना उन्होंने उधर लगाया, किसी से 45 किसी से 50, जो है ना दो है हमारे पास, ये दो है इनके पास लाइट, आपको फिर भी यहाँ पे ये एडवांटेज है कि थोड़ी बहुत लाइट है कि जब कम से कम स्टॉल चल रहा है, बिल्कुल बंद है सर, सब कुछ बंद, हमारा सिस्टम ही सारा ओवन से चलता, सब बंद हो गया, वो देखिए ओवन बंद है सर। यार सच, चलो लाइट तो अलग चीज है, जो इनके ये बर्की आलात हैं, ये भी तो मशीनरी भी तो लाइट से चलती है, वो भी बंद है, तो हमने सोचा सब कुछ इसी तरह पड़ा हुआ है, जिस तरह प्यार था वो सब कुछ इसी तरह पड़ा, देख लो भाई हम पीछे बहुत दिखाते आ रहे हैं। अभी चटखारा भी है, इस पर थोड़ा बहुत रश है,
यहाँ पे थोड़ी थोड़ी लाइट है, बेहतर है सीन, बेहतर है कुछ नहीं है जी, नहीं है सीन यार जी, पैसे रोड़े में, पैसे रोड़े, पैसे रोड़े हैं, जाया हो गया भाई। आगे आ जाओ, आगे आ जाओ, ये तो पान शॉप है काका, पान शॉप है ये, उधर जाके हमें इंटरव्यू दे के। कितने का लिया था स्टॉल? 40,000 का जी। जी बेस मनी रिकवर हुई है कि नहीं हुई? नहीं हुई सर, इनकी बेस मनी भी रिकवर नहीं हुई। लाइटें बंद है सारी, इवेंट करने हमारे तो, हमारे तो इससे ज्यादा एक्सपेंस है जो आम लोगों को 40,000 यहाँ से यहाँ पे दिए, जो लाख रुपए पैसे खर्चा आया तो वो तो पैसा ही पैसा है आपके पास, आप कैसे कह रहे हैं? घर से लेके आए वो भी इसमें, वो भी इसी में है ना, रखा हुआ अपने पास। क्या डिमांड क्या करते हैं? डिमांड चाह रहा हमें एक दिन का रिफंड वापस करें ना, फिर कम से कम एक दिन का रिफंड कह रहे हैं, एक दिन का रिफंड रिफंड दे दें। ये भी भाई की बड़े खुश हम लोग कहेंगे कि आप हमें 3 दिन का करें, लेकिन कम से कम एक दिन का वापस तो करें ना। नहीं यार मैं मानते मेहमानों के साथ तो ऐसा नहीं करना चाहिए। आ जाओ, ये रॉबर्ट हॉट किचन है, क्या चक्कर है? खत्म हो गया सब? क्यों खत्म क्यों हुआ? आपने बंद कराया? मैं कोई मैनेजमेंट से नहीं हूँ यार, मैं आप लोगों के लिए आया हूँ कि मैं बताऊँ कि क्यों खत्म हुआ है। आपने बताना क्यों खत्म हुआ है, पे कितना किया है? हमने 50,000 पे किया हुआ है। जो भी है भाई की आवाज में गुस्सा अभी तक बिल्कुल नहीं है, वो गुस्सा कब आएगा? आएगा गुस्सा, वो गुस्सा आएगा जब मैनेजमेंट वाले सामने आएंगे। आपने पहले ही कह दिया मैं मैनेजमेंट नहीं हूँ, नहीं तो मैंने आपको बता लेना था यार। यार जुकर है, मैंने इसको टाइम से बता दिया, और भाई कुट भी सकता था मुझे। आओ आगे चले, आओ देखते हैं। ये वॉक स्टॉप है, मामला ठंडा लग रहा है, क्या चक्कर है? ड्यूटी कोरोना, आपको पता है पुलिस वालों ने सारा कुछ क्लोज करवा दिया है। पुलिस वालों ने कराया या मैनेजमेंट ने कराया? पुलिस को तो नाना कहें, पुलिस को तो मैनेजमेंट ने भेजा। दोनों ही रिस्पॉन्सिबल है ना सर, हमने तो पेमेंट की है, हमारी तो जाहिर सी बात है, हम आए यहाँ पे आप लोगों के लिए आए हैं, पब्लिक के लिए आए हैं ऑब्वियसली। मैं सिर्फ ये कहूंगा कि पुलिस को ना ब्लेम करें, पुलिस तो वो ऑल ओवर दोनों की है ना, दोनों को ब्लेम करें। पुलिस को बिल्कुल ना कहें, मैनेजमेंट ने उनको भेजा यहाँ पे जिन्होंने फोन बंद किया और आगे भेज दिया। मैनेजमेंट का इशू है, पुलिस को हम नहीं कह रहे। मुझे ना उठवा लेना यार बीच में, अब आगे भी देखते हैं, हम आगे चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम, सीन शीन चल रहा है या बंद पड़ा हुआ है? अंधेरे के से लोग भाग रहे हैं, जा रही है। बेस मनी पूरी रिकवर हुई है कि नहीं हुई, जो स्टॉल के लिए कम से कम पे की थी? सर अभी कोई आइडिया नहीं है, बट ये था कि आज का हमारा पूरी होप थी कि आज हमारा अच्छा काम हो जाएगा, और थर्ड डे में ये हो गया। चले आपके पास तो कम से कम गैस वाले हालात है ना, जिनके पास बिजली वाले हैं वो तो बिल्कुल बैठ गए हैं। सर आप हमारे लिए लाइट लगाएं ताकि ये काम हमारा चले। दे मैं कोई मैनेजमेंट से नहीं हूँ, मैं सिर्फ इश्यूज उठाने आया हूँ, मुझे इश्यूज उठाने दें। ये उठाने लगे हुए हैं, 10 मिनट तक लोगों को बैठे देना चाहिए था। और कुछ नहीं तो कम से कम लाइट्स चलनी चाहिए, प्रोग्राम नहीं चल रहा तो कोई बात नहीं थी। लेकिन आपका फिर भी कुछ बेहतर काम हो रहा है, मैंने बाकियों से देखा है। अल्लाह और बरकत दे, अल्लाह बरकत दे। आ जाए, ये चल रहा है भाई, ये भी सीन शीन चल रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, सीन चल रहा है कि कोई नहीं चल रहा? हमारा तो चल रहा है। इनका सीन अभी शुक्र है चल रहा है, लेकिन लाइट शाइट का सीन तो नहीं है? नहीं लाइट नहीं है। तो बाय वन गेट वन फ्री क्यों दे रही है अगर सीन चल रहा है? बाय वन गेट वन फ्री बिल्कुल नहीं चल रहा, हमारे 150 ईच चल रहा है सारा कुछ। लोग तो बाय वन गेट वन फ्री दे के कह रहे हैं कम से कम हमारा कुछ चोरी ना हो, हम अपना नहीं, हमारा चोरी नहीं हो रहा, हमारे खाने का टेस्ट इतना अच्छा है कि वो बिक रहे हैं। मुझे तो लग रहा है सारे दोस्त वगैरह ये इकट्ठे हैं कि कहते हैं चलो इनकी बिक्री बाहर हो रही है। शुक्र है अल्लाह, अल्लाह और बरकत दे आपको। कोई लाइट वगैरह लगाए यार, लोग आएंगे इंशाल्लाह, लाइट वगैरह का कुछ करें, कम से कम टॉर्च वगैरह चला लें सारे अपने अपने मोबाइलों की। क्या क्यों आपने एक मिनट, आपने हमें पे किया था 45,000? यार हम लोगों का लॉस हो रहा है, तो आपको मैनेजमेंट को पकड़ना चाहिए। लास्ट में मेरे सो गया था, 2 दिन पहले सोया हुआ था, अभी जा गया। आ जाओ यार आगे आओ, सब कुछ वैसे का वैसे ही है भाई। कंक्लूड इसी पे करूंगा भाई, फुल फेल मैनेजमेंट थी, ठीक है। पैसे सबके आराम हुए, चाहे 450 हुए तो चाहे 45,000 हुए, पैसे सबके आराम हुए हैं, सब इधर बाहर आ चुके हैं भाई। सीन कोई नहीं था, सब ने अपना अपना सामान समेटा है, बस इतना ही सामान उन्होंने समेट लिया है कि यार कम से कम चोरी ना हो जाए। अब जो लॉस होना था हो गया, 2-2, 3-3 लाख का सब ने लॉस किया, सब स्टॉल ओनर्स ने लॉस किया, और जो 450 दे के आए थे वो भी लॉस में ही थे सारे। इधर आए हैं सारे, मैनेजमेंट का तो कोई बंदा नहीं है, नामो निशान ही नहीं है, ऐसे भागे हैं जैसे बस भाग गए, जैसे भी भाग गए। मैं शदीद थक गया हूँ,
میں نے بہت لوگوں کو کور کر لیا ہے اب تک کی سب سے بڑی ویڈیو ہوگی ہے تو لیکن میں تھک چکا ہوں اب شدید یہاں پہ آ کے نا میں اب مجھے لگ رہا ہے اس سے بہتر تھا میں کسی کارٹ کو میں جا کے کور کر لیتا تو وہ زیادہ بہتر تھا ٹھیک ہے لیکن یہ اس چیز کی بھی خوشی ہے کہ لوگوں کے لیے جو ہے نا لوگوں کی آواز تو کم از کم پہنچائی ہے ساری عوام اکٹھی ہو رہی ہے ادھر تو بھائی ڈیمانڈ کیا کرتے ہو پیسے چاہیے واپس چاہیے کتنے پیسے دیے تھے 450 دیے تھے بھائی صاحب نے یہ سارے اسٹال آرگنرز نہیں ہیں یہ سارے وہ ہیں جو 450 دے کے آئے تھے فل فلوپ سین ہو گیا ٹھیک ہے اور جس طرح وہ ڈیمانڈ کرتے ہیں نا کہ اسٹال آنرز ڈیمانڈ کرتے ہیں ہمارے 45,000 واپس کرو اس طرح 450 والے بھی کہہ رہے ہیں کہ ریفنڈ کرو اسی پہ ختم کرتے ہیں اور کیونکہ میں بہت تھک چکا ہوں اور یہاں پہ ختم کرتے ہیں یار لائک اور سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولے گا اللہ حافظ